करनी पड़ेगी फाइल, जो कि जनरली मेरे से तो डाउनलोड नहीं हो रही। तो नॉर्मल HyperOS में भी था। तो Xiaomi के HyperOS के नए सिस्टम ऐप के अपडेट्स आ चुके हैं सामने, जो कि काफी हद तक सेफ है, जिनकी टेस्टिंग मैंने यहाँ पे कर ली है कंप्लीट, जिसमें आपको देखने को मिले कुछ इंपॉर्टेंट चीजेस, जहाँ पे मैं आपको क्लियर कर दूं गाइस कि ये फीचर MIUI 14 में भी वर्क कर रहे हैं और HyperOS में भी। बट ये सभी डिवाइसेस में, जैसे Xiaomi के या Poco के सारे डिवाइसेस में वर्क नहीं कर रहे, तो आप लोग खुद भी इसकी टेस्टिंग कर सकते हो, जहाँ पे आपको नए चेंजेस और फीचर्स देखने को मिले हैं और ऑप्टिमाइज किया गया है। अगर पुराने बग्स हैं उनको कैसे फिक्स करना है, वो भी आपको इन सिस्टम ऐप के अपडेट्स में देखने को मिल रहा है। तो इन सभी की टेस्टिंग मैं ऑलरेडी 1 वीक से कर रहा हूं और मुझे एज सच कोई भी बग देखने को नहीं मिला। वैसे टेक्निकली 7 ऐप्स थी जिसकी टेस्टिंग मैं कर रहा था, जिसमें से 3 में बग थे, जिस वजह से गाइज आज मैं सिर्फ आपके लिए 4 ऐप्स लेके आया हूं, जो कि काफी हद तक सेफ है और आपके फोन में एज सच कोई बड़ी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। तो जिसकी टेस्टिंग मैं यहाँ पे कर चुका हूँ कंप्लीट, तो मैं आपको पूरे फीचर्स एक्सप्लेन करके दिखाऊंगा कि उसमें आपको क्या क्या खास देखने को मिलता है। इसलिए गाइस वीडियो को पूरा देखना, एंड तक देखना। और अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो यार, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि बाद में आप लोग भूल जाओगे। और वीडियो को लाइक किए बिना मत जाना, ताकि फ्यूचर में भी आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती रहे। तो सबसे पहले गाइस हम लोग दिखा देता हूँ आपको वो चारों ऐप्स जो कि आपको देखने को मिल जाती है, जो कि मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखी है। एक है गाइस सिस्टम लॉन्चर, एक है साउंड, एक है गाइस AI हाइपरमाइंड और उसी के साथ ऐप वॉलेट। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं ऐप वॉलेट के बारे में। तो ऐप वॉलेट में गाइस क्या चेंजेस देखने को मिले हैं, तो मैं आपको लाइव इंस्टॉल करके दिखा रहा हूँ। कोई भी यहाँ पे पैकेज एरर देखने को नहीं मिल रहा, कोई भी क्रैश नहीं है, यहाँ तक कि गाइस ये पूरी तरह से स्पोर्टिव भी है, तो ऐसा कोई दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो ऐप वॉलेट में गाइस आपको देखने को मिल चुके हैं विजेट्स में आपको काफी हद तक जो गैप है वो इंक्रीज कर दिया गया है। उसी के साथ इसकी जो स्लाइडिंग एनिमेशन है उसको भी चेंज किया गया है, जो कि नॉर्मल विजेट्स में भी अप्लाई होता है। उसी के साथ गाइस नीचे आपको विजेट्स ऐड करने का ऑप्शन देखने को मिल ही रहा है, जिसमें अगर आप लोग ऐड करते हो, पहले क्या होता था कि आप लोगों को खुद प्लेस करना पड़ता था। अब क्या होगा गाइस कि अगर कोई खाली जगह है और यहाँ पे अगर आप लोग कोई विजेट उस साइज का सिलेक्ट करते हो, तो ये ऑटोमेटिकली अपने आप को पोजीशन कर लेगा उस जगह से। यहाँ पे मैं आपको शो कर देता हूँ, जैसे कि गाइस यहाँ पे हम लोग ऐड करते हैं ऐसे, तो ये देख सकते हो गाइस ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे प्लेस हुआ और आपको एक जूम एनिमेशंस देखने को मिले। बाकी गाइस ये सारी विजेट्स प्रॉपर्ली वर्क कर रही है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। जिस भी विजेट पे आप लोग क्लिक करोगे ऐप वॉलेट पे गाइस, वो आपको ऑटोमेटिकली पहुंचा देगी उस APK पे, जो कि आप लोग सिंपली ट्राई कर सकते हो, जो कि गाइस एक काफी अच्छी चीज लगी है मुझे पर्सनली। उसी के साथ गाइस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं बैटरी मोड्स, जो कि आप लोग इंडिकेट कर सकते हो। बस मुझे चाहिए गाइस फ्यूचर में यहाँ पे डाटा यूजेस वाला ऑप्शन भी आ जाए, ताकि आपको ये चीजें काफी तक बेनिफिट्स भी दे सके। बट ओवरऑल अभी तक जो विजेट्स हैं वो सारे अच्छे हैं। उसी के साथ गाइस यहाँ पे कुछ सेटिंग्स भी देखने को मिल जाती है, जो कि आप लोगों ने ऑफ करनी है, जैसे कि गाइस यहाँ पे ऐप वॉलेट में आपको नोटिफिकेशन ऑफ करनी पड़ेगी। उसी के साथ गाइस यहाँ पे प्रमोशंस और ऐप सजेशन ऑटोमेटिकली ऑन होगा, तो आपने उसे ऑफ कर देना है। उसके बाद गाइस आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे कि नीचे एड्स हैं, तो आप लोग चाहो तो इन एड्स को भी डिलीट कर सकते हो, ऐसा कोई दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो इन प्रमोशंस को ऑफ करने के बाद गाइस आप इसे अपने हिसाब से भी कस्टमाइज कर सकते हो, कोई भी ऐड इसमें फ्यूचर में ऐड नहीं की जाएगी, जो कि टेक्निकली कस्टमाइजेशन के लिए एक अच्छी चीज है। उसी के साथ गाइस जो सेकंड है वो है गाइस बहुत बड़ा बग फिक्सेस करने के लिए, वो है गाइस ईयरफोन का 2.2 अपडेट। अगर आपके फोन में कोई भी दिक्कत आती है ईयरफोन ऐड करने में, अगर साउंड नहीं आ रही है, वीडियो की साउंड नहीं आ रही है, तो इस अपडेट के बाद वो सारे जो बग्स हैं वो फिक्स हो जाएंगे। तो ये चीज़ें गाइस काफ़ी तक Xiaomi ने ऑफिशियली रिलीज किया है, क्योंकि आप सभी को पता है कि साउंड के बग्स देखने को मिल रहे थे। तो इसको फिक्स करने के लिए गाइस आपको क्या करना पड़ेगा, इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपने जाना सेटिंग सेक्शन में, साउंड एंड वाइब्रेशन में। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, आप सभी को पता है इससे कुछ नहीं होता। बट नीचे जाना है अपने एडिशनल सेटिंग्स में, जिनमें आपको देखने को मिलेंगे बहुत सारे ऑप्शंस, जो कि आप लोग ऑन करके ट्राई कर सकते हो। बट उसी के साथ गाइस आपको एक एडिशनल एक और ऑप्शन देखने को मिल जाता है Xiaomi ऑडियो का। अगर आपके फोन में डॉल्बी ऑडियो है, तो आप लोग सिंपली वो सिलेक्ट कर सकते हो। अगर उसको चेंज करके अगर फिर भी ऑडियो नहीं आ रही, तो आपने Xiaomi ऑडियो सिलेक्ट करना है। आपने यहाँ पे साउंड इफेक्ट्स में जाना, सबसे पहले आपको देखने को मिल जाएगा Xiaomi ऑडियो। अगर आपके फोन में ये दिक्कत आ रही है, तो आपने सिंपली ये ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, ये दिक्कत काफी हद तक सॉल्व हो जाएगी। और ग्राफिक इक्वलाइजर में भी गाइस ये चेंजेस इसी के हिसाब से होंगे। अगर आप लोग डॉल्बी एटम्स आएगा, तो यहाँ पे गाइस जो चेंजेस है वो भी उसी हिसाब से आपको देखने को मिलेंगे इक्वलाइजर में। तो ये एक अच्छी चीज है कि आपको एडेप्टेबिलिटी देखने को मिलती है। तो अगर आपके फोन में यहाँ पे साउंड का, ऑडियो का कोई भी मेजर बग आपको देखने को मिलता है, तो सिंपली आप इसे ट्राई कर सकते हो। उसके बाद गाइस जो थर्ड एप्लीकेशन है वो है गाइस हमारा सिस्टम लॉन्चर। तो सिस्टम लॉन्चर में गाइस मैं क्लियर कर दूं, ये सिर्फ रेडमी डिवाइसेस के लिए है। उसी के साथ ये आप पोको में इंस्टॉल नहीं कर सकते, आप सभी को पता है गाइस, उसमें सपोर्ट भी नहीं होगा। तो सिस्टम लॉन्चर का गाइस आप लोगों ने सिंपली ये अपडेट कर लेना है, अपडेट में कोई भी दिक्कत नहीं है। मैंने इसकी टेस्टिंग कंप्लीट कर ली। अब अपडेट में गाइस खास का देखने को मिला है, एज सच यहाँ पे सिस्टम लॉन्चर में कोई बड़े फीचर्स नहीं है, बट आपको यहाँ पे ग्लोबल सर्च वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जिन फोन्स में ये फीचर नहीं है, आप लोग सिंपली इस APK को इंस्टॉल कर सकते हो सिस्टम लॉन्चर की, आपको ये देखने को मिल जाएगा। उसके बाद अगर आप लोगों को यहाँ पे एड्स नहीं चाहिए, तो गेट्स ऐप को ऑफ कर सकते हो। उसी के साथ यहाँ पे आपको स्टोरेज कंट्रोल करने वाला ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ गाइस यहाँ पे सिस्टम लॉन्चर की जो स्मूथनेस है वो पहले से ज्यादा इंक्रीज हो चुकी है। विजेट्स में भी आपको नए इफेक्ट्स देखने को मिल रहे हैं। उसी के साथ गाइस यहाँ पे आप लोगों को पहले से ज्यादा इसे ऑप्टिमाइज कर दिया गया है। एज सच यहाँ पे जिन फोन्स में विजेट्स भी ओपन नहीं हो रहे थे, मैंने क्लियर किया था कि काफी हद तक HyperOS के अपडेट आने के बाद भी आपको नए विजेट्स का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा था, तो ये सिस्टम लॉन्चर इंस्टॉल करने के बाद गाइस आपको वो ऑप्शन देखने को मिलेगा।
तो स्मूथनेस इस समय गाइस आप सभी को पता है कि ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन है, उसको मैंने अभी रखा है बैलेंस पे। तो मैं अभी आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि बैलेंस में किस तरह से ये ओपन हो रहा है, क्लोज हो रहा है। तो अभी ऐसा कोई बग नहीं है, कोई भी लैग नहीं है, और ये बैलेंस में ऐसे वर्क कर रहा है। तो मैं यहाँ पे आपको चेंज करके दिखा देता हूँ इसको फास्ट पे। तो एनिमेशन स्पीड फास्ट। अब हम लोग चेकआउट करते हैं इसका ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन, जो कि पहले से ज़्यादा स्मूथ और फास्ट हो चुका है, कहीं भी लैग नहीं है, कहीं भी हैंग नहीं है। तो ये सिस्टम लॉन्चर पहले से ज़्यादा कंपैटिबल हो चुका है। अगर आपके फ़ोन में लैग आ रहा है तो आप सिंपली इसको ट्राई कर सकते हो, जो कि एक अच्छी चीज़ होने वाली है। उसी के साथ गाइस मैं आपको बता देना चाहता हूँ यहाँ पे कि आपको जो नेक्स्ट और फाइनल एपीके मिल जाती है वो है गाइस AI। जी हाँ गाइस, MI AI इंजन, जो कि टेक्निकली हाइपरमाइंड की तरह ही काम करेगा, जिसका एक छोटा सा वेरिएंट है ये गाइस टेक्निकली गैलरी में वर्क करता है, बट काफी लिमिटेड डिवाइसेस में ये सपोर्ट करता है। इसको यूज करने के लिए गाइस आपको जरूरत पड़ेगी एक्टिविटी लॉन्चर की। तो एक्टिविटी लॉन्चर में गाइस आप लोगों ने इसको यूज करना है। तो यूज करने के लिए आपको देखने को मिलेगा MI AI इंजन। तो गाइस मैं क्लियर कर दूं कि ये थोड़ी सी दिक्कतें दे रहा है, बट इससे आपके फोन में कुछ चेंजेस आएंगे, वो मैं आपको आगे दिखाऊंगा। बट यहाँ पे आपको 1.2 GB डाउनलोड करनी पड़ेगी फाइल, जो कि जनरली मेरे से तो डाउनलोड नहीं हो रही, आप लोग ट्राई कर सकते हो। बट उसके अलावा भी चेंजेस हैं, और ये आपको कहाँ मिलेगा, आप लोगों ने सिंपली एक्टिविटी लॉन्चर ओपन करना है और थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके M वाले सेक्शन में चले जाना है, और MI सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा, जिस पे आपने टैप करना है। यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिलेंगे जो कि टेक्निकली लॉक्ड है। तो आपको जो सबसे पहला ऑप्शन देखने को मिलेगा MI AI इंजन के नीचे एक्टिविटी का, तो आपने सिंपली उस पर टैप करना है, आप यहाँ पे पहुंच जाओगे। अगर ये फाइल डाउनलोड हो जाती है तो आपको और भी बहुत ज्यादा प्रीमियम फीचर देखने को मिलेंगे। तो AI इंजन आने के बाद जो आपका कटआउट वाला एनिमेशन है, जैसे कि टेक मनर की हम लोग यहाँ पे पिक ले लेते हैं, जिस पे हम लोग टैप करके रखते हैं, तो ये AI कटआउट क्रिएट कर लेता है। तो ये फीचर तो नॉर्मल हाइपरओएस में भी था, तो AI इंजन आने के बाद ये और ज्यादा एडवांस हो जाता है, जहाँ पे इसकी जो डेप्थ है बैकग्राउंड के साथ वो काफी तक इंक्रीज हो जाती है। आप लोग चाहो तो इसका जो बैकग्राउंड है वो भी चेंज कर सकते हो, जो कि यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो। तो थंबनेल बनाना हो, नॉर्मल एडिटिंग करनी हो, कोई भी बैकग्राउंड इमेज लगाना हो, उसके लिए ये चीज़ें काफ़ी अच्छी है। और यहाँ पे आपको स्मूथनेस भी देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि बैकग्राउंड से इसकी जो डेप्थ है वो क्लियर है, वो काफी तक क्लियर आपको देखने को मिलती है, और आपको बिल्कुल भी ऑड फील नहीं होता है, जो कि काफी पॉजिटिव चीज है। तो यहाँ पे इन सभी एप्स की टेस्टिंग मैंने ऑलरेडी कर ली है, जो कि आपको मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल पे। तो टेलीग्राम पे जाके आप लोगों ने सिंपली सर्च करना है टेक्स्ट टॉकर, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। वहाँ पे आप लोग सिंपली ज्वाइन करके इन एपीकेस को डाउनलोड कर सकते हो, और फ्यूचर में और भी एपीकेस आने वाली है, उसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और वीडियो को लाइक कर सकते हो। सो गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग।